सो फाइनली हम लोग ऊपर आ चुके हैं पहाड़ के ऊपर। आप देख सकते हैं कि हम लोग एक कुंड के पास आए हुए हैं जो कि उतना अच्छा नहीं है, तो हम लोग दूसरे कुंड के पास चलते हैं। अरे भाई पानी चलो ना पानी पैर में फोड़ा हो गया ना। अब कहीं ना, अब घर है। तो अब हम लोग गाड़ी में बैठेंगे और उसके बाद मांझर कुंड चलेंगे। मांझर कुंड जाते हैं हम लोग अब। तो फाइनली हम लोग मांझर कुंड आ चुके हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा नज़ारा है यहाँ का। बहुत खूब लग रहा है यहाँ पे। आप देख सकते हैं बहुत लोग आए हुए हैं। अब हम लोग भी कुछ मस्ती करेंगे।